हेलो दोस्तों आज मैं आपको बता रहा हूँ कि घर पर कैसे हम लोग जो खांसी हो जाती है बच्चों को और सभी बूढ़ों को एज वेल एज जो यंगस्टर हैं। आजकल मौसम चेंज हो रहा है तो इसको हम किस तरीके से घर पे रेमेडी तैयार कर सकते हैं। बहुत ही आसान है और सारी चीज़ें हमारे किचन में अवेलेबल हैं। उसके लिए मैंने इस कटोरी में जैसे आप देख रहे हैं, इसमें मैंने लिया है 1 चम्मच अजवाइन। इससे 1 चम्मच अजवाइन ले लेंगे। उसके बाद इसमें मैंने मिक्स किया है, ये काला नमक है, ये मैंने लिया है आधा टीस्पून। और उसके बाद इसमें ये घर में जो हम काली मिर्च यूज़ करते हैं उसका 1/4 टीस्पून लिया है, वो भी कटोरी में ऐड कर दिया है। उसके बाद ये जो हरी इलायची होती है इसके 5 से लेकर 6 दाने और इसका छिलका निकाल देंगे और अंदर के दाने पीस कर ये इसमें मैंने मिक्स कर लिया है। और ये काली मिर्च का क्योंकि पाउडर रखा हुआ था तो 1/4 टीस्पून ये ऐड कर दिया है। ये जो आप मेरे सामने देख रहे हैं ये अदरक है। इसको आप पीस भी सकते हैं 4 से 5 चम्मच, या आप ग्राइंड कर सकते हैं। और ये जो सामने आप देख रहे हैं ये है गुड़। ये लगभग 5 से 6 टीस्पून आपको गुड़ लेने हैं। तो एक कढ़ाई लेंगे और कढ़ाई में सबसे पहले हम गुड़ को सिम आंच पर 1 से लेकर 2 मिनट तक हल्का सा पानी डाल के पका लेंगे। तो इस तरीके से दोस्तों हम 1 से लेकर 2 मिनट तक इसको हम बहुत ही सिम आंच पर गुड़ को पका लेंगे। और उसके बाद जो हमारा ये मिक्सचर था ये और साथ में अदरक पीसा हुआ, इसको हम इसमें ऐड कर देंगे। और ऐड करने के बाद ये मैं इसको इसमें ऐड कर देता हूँ, ये और अदरक। और इसको बस आप ये ध्यान रखिए कि इसको आप 2 मिनट से ज़्यादा नहीं इसको पकाना है सिम आंच पर। और इसको फिर एक जार में, कांच की जो जार होती है घर में उसमें रख देंगे। और आधी चम्मच सुबह और आधी चम्मच शाम को, ये बड़ों के लिए है। और अगर 10 साल से कम का बच्चा है तो उसको आप थोड़ा कम दे सकते हैं क्योंकि इसकी तासीर बहुत गर्म होती है। उनको आप 1/4 टीस्पून दे सकते हैं।